Inside of me, you better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force of it. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. गाइस यार, आप लोगों ने कमेंट किया था हेलीकॉप्टर वाला राउंड बनाओ, तो फाइनली पेश है आप लोगों के लिए हेलीकॉप्टर राउंड। देख सकते हो गाइस, यहाँ पर हमने बनाया हेलीकॉप्टर राउंड, जो कि इसका जो प्रोपेलर है ना गाइस, मेन प्रोपेलर ये घूमेगा इस बैटरी से। इस तरह से पंखा घूमने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और पीछे की तरफ हमने एक और पंखा लगा दिया है, ये घूमेगा गाइस चक्री से। यहाँ गाइस जैसे ही हमारी चक्री जलेगी ना, तो ये वाला पंखा भी घूमेगा। और गाइस हमारे राउंड को देखो, इसके सारे के सारे सिर बने हुए हैं सुतली बम से, इसकी आंखें बनी हुई है सांप की गोली से, और हाँ गाइस इसकी जो मूछें बनी हुई है ये है बीड़ी बम से बनी हुई। गाइस इसका पूरा का पूरा पेट बना हुआ है घोड़ा बम से। और इसके लैंडिंग गियर देखिए एक बार गाइस, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसके लैंडिंग गियर बने हुए हैं जोकर बम से। और हेलीकॉप्टर के ऊपर भी हमने लगा दिए हैं बहुत सारे लाल वाला पटाखे। तो बिना किसी तरीके गाइस इसके अंदर आग लगाते हैं। गाइस हम इसको चलते हुए ही जलाने वाले हैं, तो चलिए इसको जलाते हैं। मुझे कोई नहीं मार सकता। मुझे कोई नहीं मार सकता। मुझे कोई नहीं मार सकता। ओ गाइस यार, यहाँ पर हमारा हेलीकॉप्टर राउंड काफ़ी जानदार शानदार तरीके से जला। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारे हेलीकॉप्टर की जो मोटर थी पूरी जलकर राख हो चुकी है, आप लोग देख सकते हो गाइस। और चलते चलते ही हमारा हेलीकॉप्टर जला और हमारा रावण बेचारा हंसते हंसते मर गया। देख सकते हो यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा, ना ही सुतली बम, यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा गाइस। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।